जब सवार अपने हैंडलबार को बहुत जोर से पकड़ते हैं तो उनके अग्रभाग की मांसपेशियां वास्तव में बहुत बड़ी हो सकती हैं और उन्हें एक साथ रखने वाला ऊतक कस जाता है। अंदर रक्त वाहिकाएं दब जाती हैं, जिससे रक्त का प्रवाह रुक जाता है और उनके हाथ सुन्न हो जाते हैं। इसे ठीक करने के लिए उनके हाथ में एक चीरा लगाया जाता है और मांसपेशियों को एक साथ रखने वाले ऊतक को काट दिया जाता है। यह दबाव को छोड़ता है और मांसपेशियों को बढ़ने की अनुमति देता है, जबकि रक्त वाहिकाओं को खोलता है, लेकिन इससे उनके हाथ पर एक बड़ा निशान रह जाता है।